जोहर दोस्ती मैंने आज का फिर से मिनी ब्लॉग में। तो गैस आज मैं आई जाओ खेत मन के बांधे के लिए पानी मन के खेत के हमार कर पानी आटा जाता से कर बांधे के रहो नहीं बांध रहो तो पारा करत फरल खुला रहे तो निखे बांधल तो आज जाए रहो बांधे कल हमार रहर डाड़ के रहर बुन ही देखा अरहर ये भी खेत देखे हमार छटका है गो केकरो के बांधल आज नहीं देखा था कर को बांधे का है नक्के बांधल नहीं देखल तो करके पानी अटाई जाए। तो इसमें मिनी ब्लॉग के लाइक और सब्सक्राइब करवा। धन्यवाद।